नमस्कार दोस्तों, मैं आया हूँ वॉशिंग मशीन चेक करने। सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है ये। धोने की अलग, सुखाने की अलग होती है ये। इसका ड्राई काम नहीं कर रहा है, इसमें कुछ फंस गया है, गुनगुना रही है लेकिन घूम नहीं रही मस्त तरीके से ये। तो हमने ऊपर का ढक्कन उठाया और इसका ड्राई का ढक्कन खोला है। इसमें लॉक होते हैं, पेच नहीं होते, टेस्टर लगाया और खट्टे देने से खोल दिया, बड़े प्यार से खुल गया। उसके बाद इसके ड्रम को किया साइड, तो देखा नीचे कुछ पड़ा हुआ था। हमने हाथ घुसेड़ा और निकाला, उसको पकड़ के खींच लिया, जो उसमें फंसा हुआ था निकाला बाहर। तो देखा तो भाई साहब मोजे थे, दो मोजे निकले इसके अंदर से। हम तो चौंक गए, कैसे घुस गए अंदर, ये फंस गए होंगे चलने में। ऊपर का उसका ढक्कन प्लेट नहीं लगाई होगी इसलिए फंस गया होगा। इसके बाद लगाया इसका ढक्कन, दोबारा से लॉक बैठाया, मस्त तरीके से बैठा दिया, फिट कर दिया उसको दोबारा और लगाया कनेक्शन लाइट में दिया और चला के देखा तो मक्खन की तरह चल रही थी, एकदम मस्त हो गई थी मशीन, एकदम फिट फाट हो गई थी, एकदम बढ़िया वर्क कर रही थी। टाटा बाय बाय।